dear students, welcome back. Myself Neha, and today we will start with a new chapter of class 12 biotechnology titled genomics and bioinformatics. This chapter carries the weightage of 10 marks and generally a 5 marks question is asked from this chapter. So before moving on, we should know about all these basic words, and the first word is genomics. Actually, what is genomics? It is a scientific discipline of mapping, sequencing and analyzing genomes. जब हम बात करते हैं मैपिंग की, जैसे इंडिया का वर्ल्ड का मैप बना हुआ है, उसी तरह से हमने जीनोमिक्स में जीन सीक्वेंसेस का न्यूक्लियोटाइड अरेंजमेंट उनमें कैसा है, उसका कंप्लीट अरेंजमेंट स्टडी करना है, दैट इज नोन एज मैपिंग. फॉर दिस वी नीड टू डू द सीक्वेंसिंग ऑफ द जीन एंड एनालाइज द जीनोम. सो दिस फील्ड कंसिस्ट ऑफ दीज थ्री मेजर कंसेप्ट्स एंड द टर्म जीनोमिक्स was given by Thomas Roderick in the year 1986. In the genomics, we deal up with the genome. So we should know what is a genome. Genome is a complete set of chromosomal and extra chromosomal genes of an organism. To understand this concept, I will take a simple example. As humans are diploid organisms, हमारे अंदर 2n जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट अवेलेबल होता है एंड द n इज द नंबर ऑफ सेट ऑफ द क्रोमोसोम्स, नंबर ऑफ द सेट ऑफ द क्रोमोसोम्स, एंड वी हैव टू सेट ऑफ द क्रोमोसोम्स एंड ईच सेट इज कंप्लीट इन इटसेल्फ. सो व्हेन वी केम टू नो अबाउट होल दिस अमाउंट, दिस material, then we discuss about, talk about the genome. So the complete set of the chromosome means N type or the extra chromosomal genes which are present in mitochondria and in case of plants in chloroplast also, the complete set constitute the genome of an organism. And this term was given by H. Winkler in the year 1920. This field of genomics relies on bioinformatics. And what is bioinformatics? It is a management and analysis of all the biological information stored in databases. Actually, जब human genome को study किया गया, तो we had found it that there are 3×10⁻⁹ base pairs in a human genome, and this huge quantity is not able to be carefully write on a paper. So this information is stored in the computer in the form of the various databases, means the groups which are storing their data as, and that field of management of information is known as bioinformatics. So next is a human genome project. This is one of the most enthusiastic project taken by the humans and any time, and this project was initiated in early 1990s and the exact date is October 1, 1990. Initially this project was of 15 years, and this project was completed 2 years before its due date, and it was declared complete on April 14, 2003. 2005 तक का time था. Scientists ने decide किया था कि 15 साल में हम पूरा human का genome, कि human के अंदर इतने जो base pairs हैं, उनकी sequence क्या है, उनका function क्या है, वो सब पता लगाएंगे. तो ये प्रोजेक्ट 15 साल के लिए लिया गया था. इवन ये कहा जाता है
कि जब ये प्रोजेक्ट इनिशियली स्टार्ट किया गया दैट वॉज विद वेरी फ्यू लैब्स थ्रू आउट द वर्ल्ड, बहुत कम लैब्स में ये काम स्टार्ट हुआ था, कुछ न्यूक्लियोटाइड्स का ही साइंटिस्ट को पता था, बट 1993 तक होल ऑफ द वर्ल्ड विल बी द वॉज द पार्टिसिपेंट ऑफ दिस ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट एंड दैट वॉज कम्प्लीटेड विद अ कंसोर्शियम of various laboratories, means a large group of laboratories throughout the world is involved to complete this project. And the main aim or the main goal of this project is to determine the base pairs that make up the human DNA. तो हमें क्या करना था, identify करना था और map करना था, उसका पूरा sequencing हमें पता होना चाहिए था. इसके बाद एक साइंटिस्ट आते हैं डॉक्टर क्रेग वेंटर. इनिशियली ही वॉज अ फेलो मेंबर इन NIH, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के मेंबर थे. इसके बाद इन्होंने एक अपनी सिलेरा जीनोमिक्स करके इंस्टीट्यूट बनाया और एक उसके बाद टिगर इन्होंने बनाया, इसको अभी हम डिस्कस करेंगे. इन्होंने इनिशियली क्या किया, जीनोमिक्स में बहुत काम किया है, बायोइन्फॉर्मेटिक्स में. ही एंड हिज ग्रुप फेलोमैंस जो थे, दे हैव आइसोलेटेड द mRNA मॉलिक्यूल. जब भी हम mRNA मॉलिक्यूल की बात करते हैं वी ऑलवेज टॉक अबाउट द एक्टिव पोर्शन, क्योंकि जब DNA से RNA बनता है, जब भी DNA से RNA बनता है तो वहां पर जो नॉन कोडिंग पोर्शन होता है वो रिमूव हो जाता है. तो हमारे पास जो mRNA बनता है दैट कंटेन्स ओनली द exons, means the expressed part. So he have isolated the mRNA molecule and convert this mRNA molecule into DNA, and then he didn't take the whole of the DNA, pura DNA nahin liya, us DNA ka kuch part unko sequence kiya, aur kuch part jo sequence kiye उसको यूज किया एज अ हैंडल टू आइडेंटिफाई अदर जीन्स. विल टेक एन एग्जाम्पल फॉर दिस. इफ दिस इज अ सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए और यहां से इन्होंने ये सीक्वेंस बना लिया और इसका भी सिंगल स्टैंडर्ड इन्होंने लिया, तो जहां पर भी इसको अपना कॉम्प्लीमेंट्री मिलेगा वो बाइंड कर जाएगा. तो से हम बात करते हैं कि यहां पर ये सेगमेंट इसका कॉम्प्लीमेंट्री है, जब हम हाइब्रिडाइजेशन करेंगे तो ये यहाँ पर जाकर बाइंड हो जाएगा. एंड विद द हेल्प ऑफ दिस ESC वी विल बी एबल टू आइसोलेट दिस होल DNA. तो यहाँ पर हमें पूरा DNA लेने की जरूरत नहीं पड़ी. वी यूज ओनली द स्मॉल सीक्वेंसेस एंड दीज स्मॉल सीक्वेंसेस आर नेम्ड एज ESTs. व्हाट आर ESTs? Expressed sequence tags. Why they are expressed sequence tags? Because initial molecule is mRNA, जो expressed portion होता है. Expressed sequence tags, which are used as a handle to isolate the entire gene. पूरा gene हम isolate कर सकते हैं. Therefore, we can say that Dr. Craig Venter focused on the active portion of the gene. So this is about the ESTs. Now we will discuss about the ESTs approaches which will work EST banane se hame kya kya fayde hue. ESTs का सबसे पहला फायदा था, इट जेनरेटेड अ एनर्मस डेटाबेस बहुत बड़ा डेटाबेस इसने हमें प्रोवाइड कर दिया था ऑफ न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस. क्योंकि ये साइज में भी छोटा था, काम करना इजी था, सो
first point is this, it facilitated the construction of transcript map. Primary transcript map. Why primary? ट्रांसक्रिप्ट मैप का क्या मतलब है? डीएनए से बॉडी में आरएनए बनता है बाय द प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन, और इन्होंने यही आरएनए लिया था, तो यहां से जब हमने आरएनए लिया और बॉडी से बाहर फिर से इसको हमने डीएनए में कन्वर्ट किया था, तो ये पार्ट तो बॉडी में हो गया और इससे हमने ये सीक्वेंस बनाई, तो इससे हमें प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट मैप मिल गया। इसके बाद इट प्रोवाइड्स द फिजिबिलिटी ऑफ हाई थ्रूपुट जीन डिस्कवरी। इससे हमें जीन को डिस्कवर करने में, ऑल पॉसिबल जीन्स जितने थे उनको आइडेंटिफाई करने में हेल्प मिली। इसके बाद इट प्रोवाइड्स की इम्पेटस, मीन्स इसने एक धक्का लगाया बहुत तेज वाला, किसको? फॉर द ग्रोथ ऑफ विच इंडस्ट्री? जीनोमिक्स इंडस्ट्री। और यहीं पर अब हमारे डॉक्टर के इवेंटर जो पहले एनआईएच में थे, अब इन्होंने अपनी खुद की इंडस्ट्रीज खोली जिनका नाम रखा सिलेरा जीनोमिक्स। इस सिलेरा जीनोमिक्स ने प्राइवेटली बहुत काम किया जीनोमिक्स की फील्ड में, एंड उसके बाद टिगर, दैट इज द इंस्टीट्यूट ऑफ जीनोमिक्स रिसर्च, इन दोनों ऑर्गेनाइजेशन के जो फाउंडर है वो डॉक्टर क्रेग वेंटर है, एंड दिस वाज लोकेटेड इन द मैरीलैंड यूएसए। सो दिस इज ऑल अबाउट ईएसटीज, एंड नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द इवॉल्विंग अप्रोचेस। ये कैसे कैसे काम करते रहे, कैसे हमारे पास पूरी जीनोमिक्स का फील्ड एक जनरेट हो गया। और आज की डेट में तो हम जीनोमिक्स से आगे बढ़ चुके हैं, आज हम जीनोमिक्स से ज़्यादा प्रोटियोमिक्स पे बात करते हैं, क्योंकि जो जीनोमिक्स है वो रिजल्टेंट हमें प्रोटीन ही देता है। तो जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, दैट इज इवॉल्विंग अप्रोचेस। इवॉल्विंग अप्रोचेस में हमारे पास सबसे इम्पोर्टेंट जो पॉइंट आता है, How to sequence a whole genome? इसका डिटेल इस बार हमारी सिलेबस में क्लास 12th में नहीं है, बट छोटा सा इंट्रोडक्शन है। सो दिस कैन बी डन बाय अ मेथोडोलॉजी विच इज नोन एज होल जीनोम शॉटगन स्ट्रैटेजी। स्ट्रैटेजी में मेनली क्या होता है, बहुत बड़ा जो हमारा जीनोम है उस जीनोम को रैंडमली ब्रेक किया जाता है, और जब इसको रैंडमली ब्रेक किया जाता है तो हमारे पास वेरिएबल साइज के फ्रेगमेंट्स आते हैं, और इन वेरिएबल साइज के फ्रेगमेंट्स को हम वेक्टर के अंदर क्लोन करते हैं, और फिर उसके बाद उसको हम ओवरलैपिंग एरे से कि कौन सा सेगमेंट कैसे एक दूसरे के ओवरलैप कर रहा है उस हिसाब से इसको अरेंज करते हैं।
The complete description is now not in our syllabus. This is a general overview. बहुत बड़े जीनोम को छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स में काटा. जब फ्रेगमेंट्स के तो वेरिएबल साइज क्या है उनको वेक्टर के अंदर डाला, और जब वेक्टर के अंदर डाला तो वी सर्च फॉर द ओवरलैपिंग एरेज, जो ओवरलैपिंग सीक्वेंसेस बनती है. एंड द फर्स्ट ऑर्गेनिजम्स दैट वर सीक्वेंस्ड वर माइकोप्लाज्मा जेनिटेलियम, सबसे छोटे ऑर्गेनिजम्स है, एंड हीमोफाइलस इन्फ्लुएंजा. ये दो ऑर्गेनिजम्स जिनका जीनोम सबसे पहले पूरी तरह से स्टडी किया गया, और उसके बाद जब पूरा वर्ल्ड आ गया था तो यहाँ पर आता है यूरोप कंसोर्शियम. यूरोप में जितनी लेबोरेटरीज थी उनका जो ग्रुप था उन्होंने जब काम किया तो उन्होंने सबसे पहले जो बैक्टीरियाज या ऑर्गेनिजम्स का जिन जेनेटिक मेकअप पढ़ा था, तो यहाँ पर आता है माइकोप्लाज्मा ट्यूबरकुलोसिस, जो ट्यूबरकुलोसिस का है कॉजेटिव एजेंट. एंड अनदर इज बैसिलस सबटिलिस. बैसिलस सबटिलिस हम लोगों ने पहले पढ़ा है जब कीमोट्रिप्सिन का एक्शन पढ़ा था. सो दिस इज अबाउट द इवॉल्विंग अप्रोचेस. इसके बाद आता है जब हमने स्टडीज की. बिफोर दिस ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट साइंटिस्ट वर थिंकिंग दैट देयर वर अप्रोक्सीमेटली इतने जीन्स हमारी बॉडी के अंदर प्रेजेंट होंगे. 1 लाख तक जीन्स सोचते थे, बट आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ दिस प्रोजेक्ट दे फाउंड आउट दैट इन आर बॉडी वी हैव ओनली दिस मच नंबर ऑफ द जीन्स प्रेजेंट इन आर बॉडी. तो ये ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट का एक और बेनिफिट था कि हम ये सोचते थे बहुत बड़े बहुत तरह के जीन्स होंगे, बट उनका नंबर कंपैरेटिवली बहुत कम मिला. एक और इंस्टीट्यूट है दैट प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. बायोइन्फॉर्मेटिक्स में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. जो डेटाबेसिस में इंफॉर्मेशन स्टोर करनी है वो सारा काम ये करता है. एंड दिस इज NCBI, नेशनल सेंटर फॉर बायोटेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन. बोर्ड के पेपर में कई बार ये एक्सपेंशन पूछा गया है इसका, नेशनल सेंटर फॉर नेशनल सेंटर फॉर बायोटेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन. और इसके अंदर 1409 कंप्लीट जीनोम है मोनेरा ग्रुप के. मीन्स यहाँ पर आर्की बैक्टीरिया और यू बैक्टीरिया की बात करते हैं. इतने कंप्लीट जीनोम्स NCBI में फीडेड है. 40 कंप्लीट जीनोम्स यू कैरियोट्स के फीडेड है. एंड अप्रोक्सीमेटली 2537 दिस मच नंबर ऑफ जीनोम्स ऑफ वायरसेस आर स्टोर्ड इन डिफरेंट डेटाबेसिस इन NCBI. सो दिस इज ऑल अबाउट द डिफरेंट स्टेप्स विच टेकन ओवर मेनी ईयर्स टू रीच